हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मम्मा किचन विद चार्ल्स मस्ती। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक अलग वीडियो जो बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी है। बच्चों की सर्दी खांसी का एक होममेड रेमेडी हम आपके लिए लेकर आए हैं। एक ऐसा तेल जिसे आप बच्चों के लगा देंगे तो उनके सर्दी खांसी के संपर्क में वो बहुत कम आते हैं। तो चलिए देख लेते हैं एक बार हमने क्या क्या लिया है। ये हमने सरसों का तेल लिया है, एक कटोरी सरसों का तेल, और 2 चम्मच हमने अजवाइन ली है, 8 से 10 कलियां लहसुन की, और छोटा टुकड़ा हमने अदरक का लिया है। और यही सब हमने लिया है। तो सबसे पहले हमने पैन गैस पर रख लिया है। तो इस पैन में हम सबसे पहले जो हमारा सरसों का तेल है वो डाल देंगे और उसको हल्का गर्म होने देंगे। पहले तेल को थोड़ा गर्म हो जाने दें। ये देखिए तेल थोड़ा हल्का हल्का गर्म होने लगा है। तो अब हम इसमें जो हमारी लहसुन की कलियाँ हैं उनको छोटा छोटा हमने कट कर लिया है, और जो अदरक का टुकड़ा है वो हम इसमें डाल देंगे। अदरक के टुकड़े को भी हमने कट कर लिया है और वो इनको डाल देंगे। ये हल्का ब्राउन हो जाएंगे तब हम इसमें अजवाइन जो है हमारी वो ऐड करेंगे। एक बार हिला देंगे, हल्का सा इसे हल्का सा ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का ब्राउन करें। और फिर इसमें जो हमारी अजवाइन है वो हम इसमें ऐड कर देंगे, जिससे जो लहसुन की गर्माश है ना, वो ये जो अदरक था वो अदरक भी हमने इसमें डाल दिए हैं, और ये हमारी अजवाइन है इसमें ऐड कर देंगे और इसको हल्का सा हिलाएंगे। आप चाहें तो इसमें मेथी दाना भी ऐड कर सकते हैं, ऑप्शनल है, वरना इससे भी बहुत अच्छा ये हमारा जो तेल है वो बनेगा। तो ये हमारे देखिए अच्छे से इसे पका लेंगे। जो लहसुन अदरक और अजवाइन का जो कस है वो अच्छे से तेल में छूट जाए, जो पूरा जो इसकी जो गर्माहट है वो पूरी तेल में निकल जाए। इसको हिलाते हुए अच्छे से उबाल लेंगे और गैस को कर देंगे हम बंद। ये हमारा जो तेल है वो तैयार हो गया है। ये देखिए बहुत ही अच्छा। हम इसको नीचे उतार लेंगे, कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया था हमने। तेल हमारा हल्का सा ठंडा हो गया है और अब हम इसे इसमें छान लेंगे। ये हमने ग्लास जार लिया है और यही इसमें हम छान लेंगे। आप कोई भी छोटी सी ले सकते हैं, ये ग्लास जार में भी डाल सकते हैं। ग्लास जार में डालने का फ़ायदा है कि हम इसे माइक्रोवेव में डेली जब हम लगाते हैं तो गुनगुना करके लगाना होता है, तो माइक्रोवेव कर सकते हैं 10 सेकंड के लिए और फिर उसे लगा सकते हैं। तो ये हमने तेल को छान लिया है और तेल हमारा बिल्कुल तैयार है लगाने के लिए। तो ये देखिए बच्चों को बहुत ही गर्मी देता है। तो ये आप बच्चों के हथेलियों पर, पैर के जो तलवे होते हैं, पैर के तलवों पर, छाती पर लगा सकते हैं। और ये लगाने के बाद बच्चे जो है हवा के संपर्क में ना आए, ये हमें ध्यान रखना है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। जो बच्चे अक्सर जब सर्दियों में सोते हैं तो उनकी खांसी जुकाम हो जाती है, तो सांस नहीं आता है बच्चों। तो अगर हम ये लगा देंगे तो इससे हल्का बच्चों को रिलीफ मिलेगा और वो आराम से सो सकते हैं। हल्का हल्का पैरों पर हम इसे पैरों पर भी लगा सकते हैं धीरे से, मतलब बहुत ज़्यादा मालिश नहीं करनी, हल्की हल्की पैरों पर इसे लगाकर थोड़ा सा वो कर दें तो इससे भी गर्माहट मिलती है। ये बहुत ही अच्छी है। आप इसे बड़ों पर भी यूज़ कर सकते हैं, तो इससे बच्चे सर्दी खांसी के संपर्क में आने से थोड़े बच जाएंगे और कम संपर्क में आएंगे। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें।